तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ पिनाकी। इस वीडियो में बनाने वाला हूँ रिचार्जेबल सोल्डरिंग आयरन। इसे कैसे बनाते हैं इसके पूरी डिटेल्स मैंने इस वीडियो में दिखाए हैं, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। और आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। Be an experiment.
तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।